हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे जानवरों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में। वीडियो को पूरा देखिए। देखिए बच्चों, ये है लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। बोलो मेरे साथ, लायन शेर। देखिए बच्चों, ये है लेपर्ड। लेपर्ड को हिंदी में तेंदुआ कहते हैं। बोलो मेरे साथ, लेपर्ड तेंदुआ। तो बच्चों, ये है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। बोलो मेरे साथ, एलिफेंट हाथी। ये देखिए बच्चों, ये है कंगारू। कंगारू को हिंदी में कंगारू कहते हैं। बोलो मेरे साथ, कंगारू कंगारू। ये देखो बच्चों, ये है गोरिल्ला। गोरिल्ला को हिंदी में गौरिल्ला कहते हैं। बोलो मेरे साथ, गोरिल्ला गौरिल्ला। ये देखिए बच्चों, ये है टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं। तो बोलो मेरे साथ, टाइगर बाघ। ये देखो बच्चों, ये है काऊ। काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। तो बोलो मेरे साथ, काऊ गाय। ये देखिए बच्चों, ये है डॉग। डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं। तो बोलिए मेरे साथ, डॉग कुत्ता। तो बच्चों, ये है कैट। कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। तो बोलो मेरे साथ, कैट बिल्ली। ये देखो बच्चों, ये है हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। तो बोलो मेरे साथ, हॉर्स घोड़ा।